मैंने अपनी बहन को इतना खुश कभी नहीं देखा। क्योंकि हम आजाद हैं। मैं एक बार और रेस करना चाहता हूं। अच्छा, हाँ, ना कोई शर्त, ना कोई दावा, सिर्फ तुम और मैं, बस एक आखिरी रेस। तुम हार का पछतावा सह तो पाओगे ना? और तुम? तो देर किस बात की? देखते हैं कितना दम है।